Assalamu alaikum. This is Fakhr Zia, and you're watching. आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं इस उम्मीद के साथ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। जी जैसा कि आपने देखा जी मौसम, यहाँ पर एक हरिकेन आया हुआ जी। एक रियासत हमसे है बहुत दूर, लेकिन वहाँ पे हरिकेन आया, उसके आफ्टर इफेक्ट्स देखें आप। यहाँ पे भी बारिश हो रही है, 2 दिन हो गए और मज़ीद 2 दिन चलेगी बारिश। फ्लोरिडा में आया जी ये तूफ़ान, उसकी वजह से मिलियंस ऑफ पीपल, बहुत सारे लोग, लाखों लोग बिजली से महरूम। उसके अलावा फ्लड्स हुए जी, बहुत घरों का नुकसान हुआ है। 35-40 लोग जान से भी गए जी। बिलियंस ऑफ डॉलर का नुकसान हो चुका अभी तक। उसके अलावा हमारे पास यहाँ पे एक और रियासत है जी, नॉर्थ कैरोलिना। यहाँ से 4-5 घंटे की मुसाफत पे बाय रोड, वहाँ पे भी बहुत फ्लडिंग हुई है। तो मैंने कहा आपको दिखा देते हैं जी हालात यहाँ के। मौसम चेक करें, हवाएं चल रही हैं, 2 दिन से बारिश हो रही जी यहाँ पर, और मज़ीद 2-3 दिन बारिश होती रहेगी। हवाएं चली जी उस रियासत में 120 मील फी घंटा की रफ्तार से। तो आगे आप हिसाब लगा लें कितनी तेज़ हवाएं चली जी। उसकी वजह से बहुत नुकसान हुआ, जानी भी और माली भी। ये देखेंगे अभी आपको आवाज़ आ रही होगी हवा की वजह से, पत्तों की, दरख्तों की आवाज़। इतनी तेज़ हवा यहाँ पर भी इस वक्त भी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है जी, हालात यहाँ पे नॉर्मल है। मैंने कहा चले आपके साथ भी शेयर करते हैं। हल्की हल्की बारिश शुरू हो गई जी, फिर दोबारा से तेज़ हवाएं चल रही हैं। ये देखें जी आसमान। मैं अभी वॉक कर रहा हूँ बाहर। मैंने कहा चले आपके साथ मौसम की अपडेट शेयर करते हैं। हरियाली, बारिश ने पत्तों को मज़ीद हरा कर दिया, धुल गए, मज़ीद निखर गया रंग। और अभी कुछ ही अरसे में फॉल सीज़न स्टार्ट हो जाएगा जी, पत्ते झड़ना शुरू हो जाएंगे। वो भी देखने वाला नज़ारा होता।
हालात हैं, वेदर अपडेट ये है। तो इसके साथ ही आज की वीडियो ख़त्म करते हैं इस उम्मीद के साथ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में अपनी राय से आगाह कीजिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।